नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पीएल प्राइमरी क्लासेस में। अब तक हमने फोनिक साउंड ऑफ ए ई आई को पढ़ा है। आज हम पढ़ेंगे फोनिक साउंड ऑफ ओ। ठीक है, सो टी ओ टॉ, टी ओ टॉ, पी पर, टी ओ पी टॉप, टी ओ पी टॉप, एम ओ मो, मो, पी पर, एम ओ पी मॉप, एम ओ पी मॉप, पी ओ पॉ, टी ट, पी ओ टी पॉट, सी ओ कॉ, टी ट, सी ओ टी कॉट, एच ओ हॉ, टी ट, एच ओ टी हॉट, एल ओ लॉ, जी ग, एल ओ जी लॉग। ठीक है, ये पिक्चर्स को देख करके बच्चे इनको अच्छी तरह से समझ जाएंगे कि ये क्या लिखा हुआ है। ठीक है, और थोड़ा हम लोग भी उनको बता देंगे कि भाई ये किसकी पिक्चर्स है। रीड मोर वर्ड्स। ऑक्स, बॉक्स, फॉक्स। देखिए इनमें तीनों में एक जैसी साउंड आ रही है, ऑक्स, बॉक्स, फॉक्स। और इनको हम राइमिंग वर्ड्स भी कह सकते हैं। कौन से वर्ड्स? राइमिंग वर्ड्स, जिसमें एक समान ध्वनि आ रही है। बी ओ वाई बॉय, जे ओ वाई जॉय, टी ओ वाई टॉय, एल ओ जी लॉग, डी ओ जी डॉग, एफ ओ जी फॉग, जे ओ जी जॉग, जॉग। ये भी राइमिंग वर्ड्स हैं। रॉट, डॉट, रॉट, डॉट, आर ओ टी रॉट, डी ओ टी डॉट, एच ओ पी हॉप, एच ओ पी हॉप, सी ओ पी कॉप, सी ओ पी कॉप, बी डबल ओ के बुक, सी डबल ओ के कुक, एच डबल ओ के कुक, एल डबल ओ के कुक। इसे डबल ओ अगर हम देखेंगे तो हमें लगेगा कि इसमें साउंड बड़ी आ रही है। ठीक है, लॉन्ग साउंड आ रही है, बट नहीं, इसमें कुछ रूल्स होते हैं इनके, तो उसकी वजह से जो इसमें डबल ओ की साउंड है वो शॉर्ट आ रही है। ठीक है, ओ की आवाज आ रही है। बुक, सी डबल ओ के कुक, एच डबल ओ के हुक, एल डबल ओ के लुक। इसमें एल ओ सी के लॉक, लॉक, आर ओ सी के रॉक, एस ओ सी के सॉक, एम ओ सी के मॉक, एन ओ एस ई नोज, आर ओ एस ई रोज। इसमें एस ई की साउंड ज के जैसे आ रही है। एन ओ एस ई नोज, आर ओ एस ई रोज, सी आर ओ डब्ल्यू, जी आर ओ डब्ल्यू, सी आर ओ डब्ल्यू क्रो, जी आर ओ डब्ल्यू ग्रो, सी ओ डब्ल्यू काओ, एच ओ डब्ल्यू हाउ, सी ओ डब्ल्यू काओ, एच ओ डब्ल्यू हाउ, बी ओ डब्ल्यू बो, आर ओ डब्ल्यू रो। अब यहाँ पे देखिए स्पेलिंग सेम है पर इनका प्रोनाउंसिएशन चेंज हो गया है। इसमें काओ है, हाउ है, ये बो है, ये रो है। इसमें बोट, बी ओ ए टी बोट, सी ओ ए टी कोट, जी ओ ए टी गोट, एन ओ टी नोट। ये सारे राइमिंग वर्ड्स हैं, बट इसमें देखिए एन ओ टी ई नोट की स्पेलिंग चेंज है, बट साउंड कैसी कर रही है? जैसे गोट वैसे नोट। ठीक है, तो ये सारे राइमिंग वर्ड्स हैं। ओके, बाय बाय, हैव अ नाइस डे।